अस्सलाम वालेकुम जी। सब दोस्तों की ख्वाहिश थी कि हाशमी भाई हमें ना कोई ब्रीडिंग के लिए प्योर देसी मक्खी चिन्ना ना बच्चा दें। तो आज आपके लिए एक खूबसूरत प्योर देसी मक्खी चिन्ना बच्चा लेके आए हैं ब्रीडिंग के लिए। 20 अप्रैल बरोज़ सोमवार का दिन है, 2026 साल है। जिस भाई ने लेना वो ऊपर दिए गए नंबर पर रब्ता करके ले सकता है। कार्गो हमारे ना पूरे पाकिस्तान के लिए दस्तयाब होती है। कहते का जब कार्गो कराई जाती है तो उसकी लाइव वीडियो बना के कस्टमर को सेंड कर दी जाती है कि आपकी चीज़ कार्गो हो चुकी है। जज़ाकल्लाह।